तू जिस बात की कार कर रहा है उसका भाई हूँ मैं। फैमिली को सबसे पहले डायरेक्टली मेरा नाम समझ ले। वो था आवाज़ कुछ इस तरह का होता है। आपको मैं आज विलन की आवाज़ से बात करूंगा और कैसे विलन का आवाज़ कितना बड़ा होना चाहिए, कितना दमदार होना चाहिए और जो भारी आवाज़ है ये आप आज सुनेंगे। भारी आवाज़ कैसे होता है आज हम आपको सुनाएंगे। तू जिस बात की कार कर रहा है उसका भाई हूँ मैं। तेरे पास सब कुछ छीनूंगा मैं। तेरी फैमिली को सबसे पहले ही खत्म करूंगा। मुझे सिखाऊंगा मैं कौन हूँ। कोंडा रेड्डी मेरा नाम समझ ले। तूने मुझसे पंगा लिया। एक इंसान के पास वो था। मेरी बाप ने मुझे छोड़ दिया। फिर मैंने मरना शुरू किया तो पैसा अपने आप आने लगा। समझ गया मैं कि इंसान को काटो पैसा, बचाओ पैसा। लेकिन मैंने मारना शुरू किया तो पैसा ही पैसा। तू बात कर रहा है ना तो सुन मेरी ये बात। सुना दे लोगों को। डायरेक्टली जब तक जिंदा है कुछ नहीं कर सकता।